अक्सर लोग पूछते हैं कि डॉक्टर साहब खांसी बहुत पुरानी आराम नहीं आ रहा, कोई मेडिसिन बता दें। मेडिसिन आपके घर में मौजूद है, जैसे मैं कहूँ उसको बनाएं। इंशाल्लाह ये पुरानी से पुरानी खांसी भी खत्म हो जाएगी, अल्लाह के फजल से बहुत बेहतर हो जाएगा और खांसी से निजात मिलेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अक्सर लोग पूछते हैं कि डॉक्टर साहब खांसी बहुत पुरानी है, बड़े बड़े कफ सिरप पिए हैं, आराम नहीं आ रहा, कोई मेडिसिन बता दें। मेडिसिन आपके घर में मौजूद है, जैसे मैं कहूँ उसको बनाएं। बनाने के बाद आप उसको कुछ अर्सा इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह ये पुरानी से पुरानी खांसी भी ख़त्म हो जाएगी। आपको जो चेस्ट इन्फेक्शन है ये भी ख़त्म हो जाएगा। जो लंग्स में इश्यूज हैं, प्रॉब्लम है, इन्फेक्शन है, इंशाल्लाह वो भी ख़त्म हो जाएगा। अल्लाह के फजल से बहुत बेहतर हो जाएगा और खांसी से निजात मिलेगी। अब करना क्या है, आप लोग नोट कर लें। आप लोगों ने 1 चम्मच खुश्क छुहारे पिसवा लेने, 1 चम्मच खुश्क छुहारों का पाउडर जिसे हम ड्राई खजूर कहते हैं, 1 चम्मच बादाम का पाउडर, आधा चम्मच मुलेठी का सफूफ, आधा चम्मच सुंड, खुश्क अदरक उसका सफूफ। ये चारों चीज़ें ले लेनी है, 1 गिलास पानी लेना है। कोशिश करें कि इसको कोई मिट्टी का बर्तन हो तो वो बहुत बेहतर है, नहीं तो स्टील के बर्तन में इसको डाल के 1-1.5 गिलास पानी में डाल दें। हल्की आंच पे इनको पकाएं। पकाते हैं इसके अंदर 2 चम्मच 3 चम्मच गुड़ भी ऐड कर दें आप, ब्लैक वाला, काले वाला। तो ये पकते पकते ऐसा ऐसा हल्की आंच पे, जब ये एक्सट्रैक्ट निकलते निकलते आधा आधा गिलास पानी रह जाए तो आपने इसके अंदर 1 छोटा चाय का चम्मच हल्दी का डाल देना, छोटा चाय का चम्मच, बड़ा नहीं, और वो भी इसके अंदर मिक्स कर लेना है। जब ये आधा गिलास पानी का रह जाए तो इसको आप 2 हिस्सों में डिवाइड कर लें, सुबह दोपहर आप इसको इस्तेमाल कर लें। अब शाम में फिर आपने पीना है। फिर इसी तरह आपने 1 चम्मच खुश्क खजूर का पाउडर, 1 चम्मच बादाम का पाउडर, 1 छोटा चाय का चम्मच हल्दी, 1 आधा चम्मच मुलेठी, 1 आधा चम्मच जिंजर खुश्क, ये पाउडर 1 गिलास पानी में पकाने हैं। साथ इसमें 2 से 3 गुड़, 3 चम्मच गुड़ के डाल देने हैं अगर आप डायबिटिक नहीं है। इसको पकाने पकाते पकाते जब ये आधा गिलास रह जाए तो इसको आप रात में, इसको सोने से पहले आप ले लीजिए और उसके बाद आप आराम से जो है सो जाएं, रेस्ट करें। अब इस फार्मूले के जब आप इस्तेमाल करेंगे, ये ऑर्गेनिक सिरप है जो अपने घर में आप तैयार कर रहे हैं। जितनी पुरानी से पुरानी खांसी है, बेशक वो 40 साल पुरानी है, 50 साल पुरानी है, 10 साल पुरानी है, 5 साल पुरानी है, अगर आप इसको कुछ अरसे के लिए इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह ये पुरानी से पुरानी खांसी का जड़ से खत्म हो जाएगा और आपके पैसे भी नहीं लगेंगे मार्केट से। आपको नहीं पता प्रिजर्वेटिव ऐड क्या होता है सिरप्स में, वो और नुकसानदेह होता है। ये घर में बना रहे हैं, सामने बना रहे हैं, और ऐसा सिरप कोई आपको बना के दे भी नहीं सकता। और पैसे भी बचाएं, अपनी सेहत भी बचाएं और खांसी से हमेशा के लिए निजात पाएं। ये बहुत शानदार नुस्खा है, अपने तक महदूद ना रखें, अपने यारों तक, दोस्तों तक, फैमिलीज तक इसको शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, सबको भेजें ताकि किसी का भला हो जाए। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज, थैंक यू सो मच। और ऐसा सिरप कोई आपको बना के दे भी नहीं सकता। और पैसे भी बचाएं, अपनी सेहत भी बचाएं और खांसी से हमेशा के लिए निजात पाएं। ये बहुत शानदार नुस्खा है, अपने तक महदूद ना रखें, अपने यारों तक, दोस्तों तक, फैमिलीज तक इसको शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, सबको भेजें ताकि किसी का भला हो जाए। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज, थैंक यू सो मच।